हेलो गाइस, नमस्ते। स्वागत है आप लोगों को मेरे चैनल पे। ये NS 200 है। इस बाइक से आपका जब सेल्फ मारते हैं ना, तब इंजन में कुछ टूटा हुआ हो ऐसा साउंड आ रहा था। तो भाई बिल्कुल डर चुके थे। उन्होंने मेरे गैरेज पे लेके आया, तो मैंने बोला उनका वन वे का बेरिंग जा चुका है। तो ठीक मैंने जैसे ही मैग्नेट सेगनेट सब खुल के देखा, तो ठीक वन वे का बेरिंग बिल्कुल ही ख़राब हो चुका था। तो इसको खुलने का तरीका यही है, इसका मैग्नेट को बाहर निकल लेना है। निकलने का बाद 4 एलेंकी होता है। ये देखिए एलेंकी 4 यही है। ये इसको खोल लेना है। 4 एलेंकी 5 mm के होते हैं ये सब। तो इसको खोलने के बाद में आपको साइड में थोड़ा मार लेना है, तो बाहर निकल के आ जाता है वन वे। ये देखिए अभी मैं मार के दिखाऊंगा। देखिए इसका नहीं निकल रहा है गाइस, थोड़ा जाम है। इसको दूसरा तरीका लगाना पड़ेगा। देखिए मैंने लगा लिया तरीका और निकल लिया इसको निकलने के बाद में ये देखिए ये होता है मेन। ये जब चला जाता है ना, सेल्फ मारने से बहुत ख़राब साउंड देता है गाइस, जैसे इंजन में कुछ टूट गया हो ऐसा साउंड आता है। तो इसको आप लोग गैरेज पे लेके जाके बदलवा लीजिए। मैंने इसमें बाजाज का ओरिजिनल वाला जेन्युइन पार्ट्स डाल दिया इस पर। ये देख सकते हो आप लोग। इसका देखिए थोड़ा भी प्ले नहीं है, इसका देखिए कितना प्ले है। इसी का वजह से इंजन में कुछ टूटा हो ऐसा साउंड आता है सेल्फ मारने से। आप लोगों को बिल्कुल भी घबराना नहीं है, गैरेज पे लेके जाना है तो चेंज कर देना, आपका साउंड ठीक हो जाएगा। इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेगा। थैंक यू।